सेवक वाले सामने शहंशाह पधारो मसर जाकिर अले बैत जनाब अली अब्बास सरकार आप इन भट्ट की काफ में लगे और अले बाद जाकिर अले बैत जनाब सरदार समर बाद गुमरा आप बैर हो गई काफ में या अल्लाह या मुहम्मद या हुसैन इब्ने अली या हुसैन इब्ने يا رب محمد وعلى محمد اجل فرجاو قائم آل محمد صلوات سارے صاحبان بابا سے بلند تلاوت فرمو صلوات اپنا عظیم عبادت ہے تسا کلے نہیں لا شریک بھی شریک ہے کوشش کرو بابا سے بلند درود ہو جائے اللہم محمد وال محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر ماشاء اللہ خالق و مالک دا نام تمام بلندیوں تو بلند ہے کوشش کرو بابا سے بلند نہ چاہو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام انہیں پوری جرات نال پوری طاقت نال دوویں بازو بلند کر کے اونچا نعرہ اے حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام حسینیت زندہ باد سارے بولو بھائی حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد آل محمد دشمن دلانت بے شمار خاندان سیدات صلوات سارے پڑھو تے بابا سے بلند پڑھو الحمدللہ وعدہ وفا ہو گیا عزداراں ماتمیاں مومنوں دے چہروں دی زیارت شرف حاصل ہو گیا بزرگ چہرے عزادار چہرے ماتمی چہرے میرے سامنے تشریف فرما ہے اس ممبر پاک تے ذکر پاک دا پہلا موقع اور میں توقع رکھدا کہ تساں ایویں حق ادا کرے سو جیویں اچھا میزبان مہمان دے نال حق ادا کریں دے میں بسم اللہ کراں تہاڈی زندگی ہووے آباب وستے رہو سلامت رہو وہ جائیں وہ ویڑے وستے راون جتھے بطول دے پتران دا ذکر ہوندا ہے میں بغیر کسے توقف دے تہاڈا ایک لمحہ بھی ضائع کیتے بغیر میرا دل ہے میں قرآن شروع کرنا چاہوں سنجیو جتنے آباب میرے سامنے تشریف فرما ہو عادتاً نہیں بلکہ عبادتاً ایک لفظ دارانا جتنی ذہن اچ عظمت قرآن ہے ایک سلوات پڑھو میں ذکر پاک شروع کروں اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ سلوات
नहीं नहीं सलवात डेली है, सारे रल के इबादत करो, सारे करो। अस्सलाम तो वसलाम अला मन कौन नबिया वादम बनल मा एवतीन मिलके सलवा सैयद रब बंदा घरों नीयत करके आया, मैं वतन से बह के बेवतना रोवा वा हसन अल मासूम अल मसमूम भलाओ ने जिसमें है सैयदा तेरी है कबूल फरमा। मैं नहीं जानता हर बंदे दी केड़ी मजबूरी है, फकत है भी नहीं कर सका। सरचा वेख मेरे अल पास, मैं उस हसन दा ना चाया जनु एक वार नहीं दो वार नहीं जवान बुजुर्ग कई वार जहर मिली है जड़े भैन दे फिरा बैठे फकत जहर मिली है जी है नहीं निकली फकत जहर मिली नहीं बाबा कफन एक पयास नहीं बाबा दो मजबूरी केड़ी आई दो कफन पयास इज्जत है दर्द कसा में तीर लगते रहन आलिया छकेंदी रही मरहबा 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 हुसैन दी मातरी है कबूल फरमावे वाह हुसैन अल गरीब बिलोटाले ज्यादा गरीब है हुसैन बोलो यार ज्यादा गरीब है नहीं गरीब ज्यादा नहीं हुसैन गरीब वाले होया जदा अब्बास लह गया मरहबा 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 है कबूल उन्हें हुक्म दी तमील चकरा हाथ रख के शुरू किया है शबीर दादा किरण थोड़ा मेहमान आ हुक्म दी तामील बानियां दा हुक्म है जो सानू सतवें इमाम दे रुले हुए पुत्र दा वाकया सुना चुके आज है पंजी रजब है शहादत है तेरे मेरे सतवें इमाम दी हाथ रख के मां दियां कदमा ते तेरो अर्ज कीती इस्तकबाल की तमस है बदा हिका दुआ मंगदा बिलोटा ले आमीन अखे ते है चकर है दुआ मंगी करो शालक है शरीफ नो ताना ना लगे ताना खावे ना ईद दिए तेरे मेरे सतवें इमाम दा पुत्र नाम कासिम बाजार छे लोग ईद वदे पढ़ दे हैं ताना मार क्या दें तेरी केड़ी दें
فقط قال اللہ تعالی فی کتاب المجید وفرقان الحمید بسم اللہ الرحمن الرحیم قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا والصلوۃ باب اہل بیت سنی شیعہ صاحبان دعا ہے کائنات مالک اللہ تمام احباب دا فرش آزاد ٹھڑایا ذاکرین دی بڑھائی میں حقیر دے ٹوٹے پٹے الفاظ کریم اللہ اپنی بارگاہ اچ عبادت شمار فرما رہے بھائی دعا تواڈے واسطے منگدا پیاں دعا چنگی ہوئے آمین اکھنا حق بن دے دعا ہے کائنات مالک اللہ بانیاں نے مجلس دے گھر تے رحمت دا نزول فرما رحمان اللہ محمد والے محمد دی عزت و عظمت دا واسطے جتنے گھروں چل رہے ہیں عبادت واسطے ہیں ایک قدم ٹر آیا کریم اللہ اپنی بارگاہ وچ عبادت شمار فرما رحمان اللہ بانیاں نے مجلس دے جتنے بھی مرحومین اس دنیا فانی تو کوچ کر گئے کریم اللہ جوارے آئمہ وچ جگہ نصیب فرما رحمان اللہ صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما کے جنت الفردوس وچ اعلیٰ مقام عطا فرما کریم اللہ سادیاں مجلساں دا مقصد دعا ہے اور جیڑی دعا کسی جگہ تے نہ بھی قبول ہوندی ہوئے مجلس حسین وچ منگو تو ضرور قبول ہوندی ہے کریم اللہ جتنے بے اولاد ہیں مالک اللہ اولاد نرینا عطا فرما کریم اللہ جتنے نا حق قیدی ہیں صدقہ اون قیدی دی قید دا جہن دی زندگی مکی قید نہ چھٹی تھوڑے بندے ہے کیتی ہے جہن دے وطن تے ان بھی پتر ہیں جنازہ مزدوراں چ آیا رحمان اللہ میرے ستویں امام دی نا حق قید دا واسطے جتنے نا حق قیدی ہیں قید و رہا فرما کریم اللہ ساڈی پہلی اور آخری دعا ساڈے حقیقی وارث امام زمن بادشاہ دا جلد ظہور فرما سانو اس قابل بنا جو اسا امام دے متھے لگ سکیے اپنی اپنی دعاواں دی قبولیت واسطے وارث زمانہ دی آمد و سلامتی واسطے ایک صلوات سارے صاحبان بابا سے بلند اجازت قبلہ بزرگ چہرے میں جتنا لمبا سفر کیتا ہے اتنا نہیں انتہائی اختصار نال اور اجمالاً میری کوشش ہے میں جناب تک فضیلت آل محمد موتی پہنچاؤں میں بسم اللہ کراں تھوڑی زندگی دراز ہوئے میں تھوڑا ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کیتا اللہ نے کسی بھی دور وچ انسان نو بغیر ہادی دے نہیں چھوڑیا جس بندے نے سمجھ آئے کم از کم سر ہلاوے زبان ہلاوے ہاں ہاں زبان وہ چنگیاں ہوندیاں جڑیاں علی علی کرن جڑیاں نبی نبی کرن میں بسم اللہ کروں اے اللہ ماں حسین دی تن وسدے رکھے اللہ نے کسی بھی دور وچ انسان نو بغیر ہادی دے سمجھ آندی پئی ہے نا نہیں چھوڑیا وقفے وقفے نال گاہے بگاہے انسان دی ہدایت واسطے اللہ نے اسباب پیدا کیتے اللہ نے 124,000 پیغمبر بھیجے میں بسم اللہ کراں بابا جی زندگی دراز ہم نے خصوصاً جڑے سید بیٹھے ہو سیدان دی نگری یہ کوشش کرائے دعا ہی کرائے داد ہی دیوائے تاکہ میں پتہ لگتا رہے جو علی عباس ٹھیک پڑھتا کھڑا آؤ بسم اللہ میں کیا کہے رحمان اللہ نے انسان دی ہدایت واسطے 124,000 پیغمبر بھیجے پیغمبران دے بھیجن دا مقصد ہے ہدایت توجہ بھائی
पैगंबरां दे भेजण दा मकसद हिदायत। फिर अल्लाह ने कुछ नबियां ते किताबां, कुछ ते सहीफे, किन्हां नबियां नूं तहसील दा नबी, किन्हां नबियां नूं जिले दा नबी, किन्हां नबियां नूं डिवीजन दा नबी, किन्हां नबियां नूं पूरे मुल्क दा नबी। मैं बिस्मिल्लाह करां तुहाडी जिंदगी दा राज़ होवे। अल्लाह ने वंड कीती है कुछ नबियां ते किताबां, कुछ ते सहीफे। मैं पहला जुमला आके अपनी तकरीर दा आगाज़ पिया करेना और मैं वेखना चाहना जो तुसा मेरे नाल कितना सफ़र करे सो। ए बिलोट शरीफ वाले, मैं पहला जुमला आके वेखना चाहना कितनी दुआ करे सो, कितनी दा दे सो। अल्लाह ने 124,000 पैगम्बर भेजे, फिर किताबां भेजियां, सहीफे भेजे, मगर वाहिद कौम है अली जन वलीउल्लाह पढ़न वाली, जिसने अल्लाह ते एहसान कीता है नबी ओ दिता है जेड़ा नबियां दा सुल्तान है, कुरान ओ दिता है जेड़ी किताबां दी सरदार है। दुनिया दा हाथ खड़े भाई हाय दरी हुसैन जी, मां हुसैन दी तुहानूं वस्ते नबी ओ अता कीता है जेड़ा नबियां दा सरदार है, किताब ओ अता कीती जेड़ी आसमानी किताबां दी सरदार है। नबी भेजे मकसद हिदायत, किताबां भेजियां मकसद हिदायत। चाचा रमजान बानी मजलिस, मैं क्या कहे, नबी मकसद हिदायत, किताबां मकसद हिदायत, कुरान हिदायत वास्ते नाजल होया, कुरान कस मचावण वास्ते नाजल नहीं होया। तवज्जो चाहना, मैं तवज्जो चाहना तुहाडी जिंदगी हो, मैं तुहानू एक सबक पे सुना ना, कुरान हिदायत वास्ते, हिदायत कढ़ा दे सी भाई, साड़ी जबान अरबी नहीं, सारा पढ़ सवाब है, मगर तो कुसा को पता नहीं लगता जो अल्लाह सना दा केड़ी गल है। तवज्जो चाहना, तवज्जो चाहना, जितने पढ़े लिखे चेहरे मेरे सामने तशरीफ फरमाओ। अली जन वलीउल्लाह पढ़न वाला अनपढ़ हो सकता है, जाहिल नहीं होता, जिंदगी हो। अल्लाह ने कुरान भेजा मकसद हिदायत, और हिदायत कुरान हर बंदे नू नहीं करेंदा। मैं बिस्मिल्लाह करा, कुरान हर बंदे नू भाई जान हिदायत नहीं करेंदा, चूंकि कुरान खुद आदा पे हुदल लिल मुत्तकीन, कुरान हिदायत है मुत्तकियां वास्ते। फिर मनना पौसी मुत्तकी हर बंदा नहीं होंदा, मुत्तकी वो होंदा है जेड़ा इमाम अल मुत्तकी नू मनेंदा होवे। समझ आती पई है, बिस्मिल्लाह करो। कुरान अल्लाह ने भेजा, याद करो, मैं पहले हाथ बदी कर, नाराज नहीं होना, हिफ्ज करना सवाब है, हिफ्ज करना चाहिए, मगर मैं हुसैन दा ज़ाकिर हूँ, हिफ्ज नहीं कर सकिया, मगर मैं पढ़िया है, मैं पढ़िया है। कुरान दिया कोला याद है 6,666, बोल पे करो यार, 6,666, इन्ना 6,666 आयात दे विच्चों 6,665 आयत ऐसी है जिस च अल्लाह ने इंसान नू कुछ दिता है, फकत एक आयत है जिस च अल्लाह ने इंसान को कुछ मंगया। तुहाडी जिंदगी, तुहाडी जिंदगी दा राज़, बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। मैं क्या आखे, एक आयत जिस अल्लाह ने इंसान कोलों कुछ मंगया, 6,665 आयत दिता है, एक किछ मंगया, दिता क्या है, तवज्जो है, नाराज तो नहीं होए बैठे भाई, दिता क्या। अल्लाह ने बड़िया नेमतां दित्तियां, ये जड़िया दो अखां नाल वेख रहे हैं, जमाने भर दे डॉक्टर इकट्ठे कर, कायनात दे तबीब इकट्ठे कर, इन्ना जी हेक भी बना के विखा तो सही। मैं बिस्मिल्लाह सारी जिंदगी हो, इन्ना जी हेक भी नहीं बनती। अच्छा मजे की बात है, जो कुछ दिता है ना वो भी कुरान च है, जो कुछ अल्लाह ने इंसान को कुछ मंगे है वो भी कुरान च। अगली बात करा, बंदा दिते हुए का इनकारी होवे फिर भी दायरा इस्लाम तो खारिज, तवज्जो है भाई, तवज्जो है भाई, थोड़ा जहा मेरा साथ देना भाई, बंदा दिते हुए का इनकारी होवे फिर भी दायरा इस्लाम तो खारिज,
बंदा मंगे होए दा इनकारी हो, फिर भी दायरा इस्लाम तो खारिज। दिता बहुत कुछ है, मंगया बहुत थोड़ा है। यो मंगन दा सा के मैं दो जुमले गुरबत दे पढ़सा, मंगया बहुत थोड़ा है, दिता बहुत कुछ है। और तेरी मेरी ताकत ही नहीं, तेरी मेरी बसात ही नहीं, तेरी मेरी औकात ही नहीं जो अल्लाह दा दिता शुमार कर सकिए। क्यों? इस वास्ते जो अल्लाह कुरान है चैलेंज कर छोड़े है, अल्लाह पिया दवाइन तऊदू नेमत अल्लाह इला तो सुहा, ऐ मेरा बंदा तू चाह में भी तो मेरिया नेमत नहीं गिन संगदा। इथा ही एक जाकरी जबान दा भेजन मैं लफ्ज दराना, मैं दराना अल्लाह पिया दा, ऐ मेरा बंदा तेरी गिनती मुक सकती है, मैं अल्लाह दी नेमत नहीं मुक सकती हाँ। जिंदगी तुम जी बहुत खूबसूरत सुने, तेरी गिनती मुक सकती है, मैं अल्लाह दियाँ नेमत नहीं मुक सकती। दिता बहुत ज्यादा है, समझ आती पई, मंगया बहुत छोड़। एक मिसाल दे के मैं वाजे करा जो अल्लाह ने मंगया क्या। मिसाल मैं अपनी देवनी है बाबा जी, गल 14 दी करनी, दुआ करें दे बैठे हो ना। मिसाल दे तौर पर रहमान आखे अली अब्बास सरगाणा जी मालिक, फिर मैं कदी होटल च रोटी खाधी, तवजो चासा भाई तवजो चासा, कदी कदें पंजाबी लोग हैं ऐसा, हम पंजाबी से रह के मिक्स तो करनी है, मैं बिस्मिल्लाह कर चूंकि मादरी जबान है पंजाबी, थोड़ी जिंदगी दराज हो ऐ कदें होटल च रोटी जी मालिक, दिल तो रोज़ आता है, मैं बिस्मिल्लाह कर दिल तो रोज़ आता है मगर रोज़ नहीं। फिर मेरा मालिक कदी कदी टेस्ट वास्ते बहने हैं, तेरी जिंदगी हो गए तू जीव है कदी कदी। अच्छा फिर मेरा मालिक खांदे थोड़ा है, बिल ज्यादा लेंदे, तवज्जो कराए भाई तवज्जो कराए भाई, मैं बिस्मिल्लाह करा, खांदे थोड़ा है बिल ज्यादा लेंदे। अच्छा अली अब्बास कदी कोशिश की थी है, बिल ना दे के निकल जाए। मेरा मालिक हुसैन दा जाकर बनाया ही, ते हाँ मैं सरगाना मैं तो पता नहीं कई बार कीती हो सी मगर वो निकलन नहीं देंदे, नाले मेरा मालिक ते अकल दिता है ते शऊर दिता है, बंदा ना बिल दे के खावे फिर हराम हो वेंदा है। सरचा में भाई सरचा में भाई, बंदा ना बिल दे के खावे फिर हराम हो वेंदा। अच्छा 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 हराम हो वेंदा है, फिर ख्याल करना तेन होटल दे हिक टाइम दे टुकर दा फिकर है, ना बिल दे के खासे आराम हो वैसी, मेरा तेन ख्याल ही कोई नहीं, जमया ते खावण लगे। वाह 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 हैदरी, जमया ते खावण लगे। मेरा मालिक तो मैं सोचिया ही नहीं, करीम अल्लाह जिंदगी दराज होने, करीम अल्लाह तो मैं सोचिया ही नहीं। मालिक फरमाया तो मैं देवना ही, मैन देवना ही, सजदे सर रखा, रहमान अल्लाह कितों देवा, घर वेच छोड़ा, जायदाद वेच छोड़ा, कार वेच छोड़ा, जमीन वेच छोड़ा, तेरा हक अदा नहीं होता। तवजो भाई तेरा हक अदा नहीं होता। रहमान फरमाया हुसैन दा जाकिर लगना, मैं मंगन दा सामना चाहना, मंगया क्या आया अल्लाह ने, हुसैन दा जाकिर लगदा प्यारा एक चीज है तेरे कोल, जड़ा जड़ा मेरा साथ भी देता है, एक चीज है तेरे कोल, ओ मैं दे चा, खाता पीता तेरे ते हलाल हो वैसी। अच्छा भाई बिलोट आले बंदे नू कोई गुंजाइश बनती पई होवे, बंदे नू कोई वाह लगती पई होवे, जल्दी दे नाल सजदे सर रखा, रहमान अल्लाह दस तो सही एडी केड़ी कीमती शय है जिहड़ी तैन देवां ते खादा पीता हलाल होवे सी। उस वेले खालिक अक्सी अली अब्बास कमला न बन झल्ला न बन, जिहड़ा मैं मुहम्मद मुस्तफा दे दिल ते नाजिल कीता है, मैं उस कुरान च आख छोड़िया कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुरबा, ओ मेरा बंदा मेरे मुहम्मद रोदी आल नाल प्यार कर लै फिर खा पी तेरे ते हलाल। हाँ हाँ सारे भाई हैदरी, सलाम है भाई, मैं सलाम पी तू मां हुसैन दी तुन, बस मेरे मुहम्मद और ओदी आल प्यार कर ले
फिर खा पी, तेरे ते हलाल है। अल्लाह ने मंगया है, कौन है मंगण आला? अल्लाह। चलो तुसा, मैं शायद इथाई क्लोज करा हाँ, मगर तुहाडी मुहब्बत वेख के सारा पिंडाल दुआ पिया करेंदा है, एक लफ्ज़ दा मजीद इजाफा करें। मैं कह अल्लाह ने मंगया, मंगण है दो किस्म, कितने किस्म दा? दो किस्म। मजलिस हथी पैण दा नाम नहीं, मजलिस कुछ पहुँचाण दा नाम। बंदा दस गया ले मुहम्मद च आके खाली उठी वजे ना, मत मुकद्दर दा गिला करे। मैं बिस्मिल्लाह। मंगण कितने किस्म दे? दो किस्म, एक है भीख, एक है उजरत। भीख और है, उजरत और है। वजो चलो मैं वजात कर, भीख के भी मेरा दरिया दी दरिया चनाब दी कंधी ते घर, खुदा न खास्ता, खुदा न खास्ता, अल्लाह न करे सैलाब आ, फसल का नुकसान हो गया। मैं बिलोट चाह के ते दोस्त अहबाब नूं इकट्ठा करके ते मैं आख भी मेरी मदद करो, मेरा नुकसान हो गया। तुसा जेड़ा 200-400-500 हज़ार इकट्ठा हो सी, तुस आख से मेरी तली ते रखसो। अली अब्बास ये फरदे हैं, ये है भीख। तवज्जो है, मैं तुहाडे वास्ते मेहनत किया करें, ये है भीख। उजरत क्या? उजरत है भाई, मैं तुहाडे पिंड च आके, इस गिरा च आके, गाँव च आके, मैं इस शहर च आके तुहाडे किसे मिस्त्री नाल मैं सारा दिन मजदूरी करा। वो शामी जेड़ा 500 बनना है ना, वो है मेरी उजरत। ते मैं चैलेंज नाल पिया दा, भीख दे ना दे तेरी मर्जी दी बात है, मगर वो 500 रख के जरा मुसल्ले ते खड़ा हो। तवज्जो भाई, तवज्जो, पीछे रह गए हो, पीछे रह गए हो। वो 500 रोक के जरा मुसल्ले ते खड़ा हो। इनू तैं तकबीरा तो ले राम आखनी है, उन्होंने फरिश्ते नमाज चाह के तेरे मुँह ते मारनी, नमाज लगनी मुँह ते, रहमान अल्लाह कबूल कोई नहीं। फरमाया नहीं, रहमान अल्लाह मैं ठीक नहीं पढ़ी। तवज्जो है, तुसन जियो सारा मजमा जीवे, मैं ठीक नहीं पढ़ी। नहीं तैं ठीक पढ़ी है, फिर करीम अल्लाह कबूल से करें आप। फरमाया नहीं, जब तक उजरत ना दे से, ओ के सुन दे बैठे हो, जब तक ओ 500 मजदूर दा ना दे से, तेरी नमाज काबिले कबूल नहीं। रहमान अल्लाह ओ 500 दा रामे गामे शामे दा मैं देवना है, वो मेरे पिंड दा है। हाँ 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 हाँ, साथ देवना भाई, मैं बिस्मिल्लाह कर, वो मेरे पिंड दा है, ओ दा देवा ना देवा। करीम अल्लाह तेरे घर तो मैं रोज आना, तेरा सजदा तो करे ना, तेरे अगे तो झुकदा। ओ पिंड दा बंदा मैं कल दे ले सा, इसे वास्ते हुक्म है ना पसीना सुकन तो पहले। हाँ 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 हाँ, पसीना खुश्क होवन तो पहले मजदूरी अदा कर, इसे वास्ते हुक्म है नमाज़ा कबूल नहीं होदियां। रहमान अल्लाह मेरे पिंड दे, मेरे वसेब दे, मैं फिर दे ले सा। करीम फरमाए नहीं, जब तक उजरत न दे से नमाज काबले कबूल नहीं। फिर ख्याल कर, फिर सोच, अगर तू पिंड दे बंदे दा 400-500 न देवे, अल्लाह तेरी नमाज कबूल नहीं करदा। तू अल्लाह दी उजरत मवद्दत आले मोहम्मद ना दे के नमाजा किथे जाई जाना है, रोजे किथे? हाथ खड़ा हो सकता है, हाय नरी मेरा सर। अल्लाह दी उजरत मवद्दत आले मोहम्मद ना दे के नमाजा किथे, रोजे किथे? नमाज, रोजा, हज, जकात, मैं मुकई खड़ा भाई, थोड़ी जहमत तमाम हो गई। इबादत जितनी दराज एक कबूलता है, जो चाहो नाराजी हैं। चलो एक बात, उबई इब्ने काब का नाम सुने है, सहाबी रसूल है, नमाज पे पढ़ता है। बंदे नाराज हो गए जो नमाज दी तोहीन, खुदा न करे नमाज बचाइए सादे मौला। हाँ हाँ, इसे नमाज वास्ते सारा एक करबला हुई है, हुसैन बचाइए। वो भाई अपने काब नमाज पे, फिर मसायब अल गल लगी वैसे नमाज पे पढ़ो। अल्लाह के रसूल साड मारे, वो भाई इलैया
मेरे करीब आ। उस नमाज नहीं छोड़ी, तुझे चुप कर गए हो तो मैं पंजाबी च लफ्ज पियादा उस होर उच्ची की है जो रसूल की आवाज कन्ना ते ना हो लग होर उच्ची मजी अल्लाह के रसूल डू जा सारू। उस नमाज नहीं छोड़ी, नमाज पढ़ता अजा त्रीजा सद मारन का इरादा किया। रहमान भेजे है जिब्राइल, जिब्राइल जी रबे जरे फिर मैं जल्दी कर लगा वन मेरे महबूब के कदम से हाथ ला। आ कोशिश करे यार, हाँ मेरे महबूब के कदम से हाथ ला के सलाम दे के फिर मेरा पैगाम दे। मालिक केड़ा पैगाम? फिर मैं जल्दी कर मुहम्मद मुस्तफा आख अल्लाह पिया दई हूँ सद न मारे, अगर कोई बंदा ही उसनु भेज इसनु चाह के मेरे घर चो बाहर मारे, मैं उस नमाज की लोड़ ही नहीं। मुहम्मद बुलांदा रहे और रकाता नहीं थी रहे। हाँ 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 सारे भाई, सारे भाई हाय दरी हाँ उसने जी तुम मैंने उस नमाज की लोड़ थोड़ी जिंदगी तरह रसूल बुलांदा रहे वो नमाज नहीं थी रहे। अच्छा फिर नमाज पढ़ के आया ये सजू आया अल्लाह के रसूल खबे मुँह चुके, ये खबियों आया अल्लाह के रसूल सजे मुँह। अरबी जुबान चुके आई अदा फिदा कौमी वाह अभी या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप कुर्बान, इसमें लगा मेरे माँ बाप कुर्बान या रसूल अल्लाह नाराज हो तवज्जो कराए भाई मैं मुकैंदा पी हूँ या रसूल अल्लाह नाराज हो। हूँ लफ्ज़ मैं आखना चाहना और तवक्को करे ना जो इस लफ्ज़ से मैं दुआई करे सो या रसूल अल्लाह नाराज हो मैं जिक्र दी अजमत की कसम कांड करके पया दिन मैं कोई कल्ला नाराज हाँ थोड़ी जिंदगी हो जो हाथ खड़े हो गए खैरात लेंदे पेन भाई शाला रजा दे रोजे नाल मस हो जो हाथ उठे भाई मैं बिस्मिल्लाह करा। और हाँ हाँ तुसा जेड़े निवे उठा सके ना हाथ जेड़े वेले तुसा हाथ उठा के ताईद करेंदे हो इस घर की ताईद करेंदे हो ना मुहम्मद वाले मुहम्मद फजाइल दी उस वेले अल्लाह की आवाज आंदी जिब्राइल जल्दी कर के करा। फरमाया वंज मजलिस होंदी पई है शबीर दी बिलोर शबीर उत्थे वंज के वेख तो सही जेड़ा हाथ उठे अगर खाली है औलाद तो औलाद लिख सा अगर रिस्क हो कोई नहीं बिस्मिल्लाह रिस्क लिख छा। मुहम्मद मुस्तफा फरमाया कै आख जेड़ा वही तू बगैर नहीं बुलेंदा उस आख मैं कोई कल्ला नाराज हूं हूँ अपनी पै गई या रसूल अल्लाह तुसा भी नाराज ते तुहाडा हाँ हाँ ना सफर किया करो यार सफर किया करो ऐ तुहाडा अल्लाह भी नाराज ते ये जड़ी मैं पढ़ता रही हाँ ये मैं दोबारा पढ़ा खुदा की कसम चा क्या दपियाँ पूरा पिंडाल सारा दिन दाद देवे हक दा नहीं हो सकता एडा प्यारा जुमला जेड़ा जनाब दे हवाले पे करे ना तवज्जो करे भी मेरे हाँ यार रसूल अल्लाह तुसा भी नाराज तुहाडा अल्लाह भी नाराज ये जड़ी मैं पढ़ता रही हाँ ये तवत कबूल कोई ना हुई मैं दोबारा पढ़ा जिक्र दी अजमत दी कसम अल्लाह दा जलाल रसूल दे चेहरे ते आया इसके पास कदी गुस्से की अख ना वेखण वाला नबी ए पास गुस्से की अख वेख के पया दिन उबई हया कर हुण नमाज नहीं हुण कलमा फिर पढ़ साडी जिंदगी दराज माँ हुसैन दी तुहानूं वस्त हमेशा जियो हुण कलमा फिर पढ़ इसे कलमे नु बचाव वास्ते अली दियां धीयां रुल गईयां मैं कायनात कुर्बान कर छोड़ा काफी पढ़ गया बस इख्तसारन एक जुमला जदा कासिम आखे ना ताबूत बरामद होशी तेरे मेरे सतवें इमाम दा जदा कासिम आखे ना अम्मा अम्मा ये सच्चे मैं कैदी का पुत्र हूँ लफ्ज आते रोवन वास्ते मैं तो कोशिश ही कर सकदा अम्मा अम्मा ये सच्चे मैं कैदी का पुत्र हूँ फरमाया ना वो मेरा सोना बचड़ा तो मुबल्लिगे इस्लाम का पुत्र है अदब दा सर झुकाया अम्मा ते मेरा बाबा इस टाइम कित्थे फरमाया तबलीग दे सिलसिले च अजकल बगदाद आंदा है
मैं लफ्ज़ अदा पिया बिलोटा ले अगर तुसा नहीं समझना तो वत कह नहीं समझना इंज हाथ जोड़ के अम्मा सच दसा जेड़े मुबल्ले बगदाद वेंदे नो घर नहीं वलदे मरहबा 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 हुसैन दी मां तेरी नौकर अम्मा जेड़े मुबल्ले बगदाद वेंदे घर नहीं वलदे हाँ ना लाया पुत्र नू फरमाया बेटा मकसद बयान कर अदमा मेरा दिल उदास है मैं बाबे नू मिलन वन्या फरमाया हाँ लगा वन लेकिन चार गल्ला मां दियां सुन हुण ना वन दिन लहण दे रात जमण दे बैण नू छमण दे जड़ियां सामने इन्ना तैन कल्ला वन्या ना दे सैन मैं बिस्मिल्ला करा रात गुजरी तहज्जुद दा वेला मां सिरांदू हमें करीब पिया ना मां सिरांदू आई कासिम जाग बाबे नू मिलन ने भी वंजना उठे अम्मा मैं को कोई नींद आई है फरमाते को नींद आई कोई नहीं वो जड़ियां बहन सुतियां कोई नो अल्लाह जाने उस बहन नू किवें पता लगा जड़ी कौम दे पहाड़ा च रोल के मर गई है बहना दे मुंडे हला के आ दी जागो अज नवी लोट पई पाउंदी है माँ हुसैन दी तेरी है कबूल फरमावे बड़े दर्दां आले आज़ादार बड़े अकीदे आले आज़ादार बस बेशरीफो कसम तैयारी की थी चार गल्ला माँ की थी बेटा मेरिया वसीतां अम्मा हुक्म फरमाया दिन नू सफ़र नहीं करना रात नू सफ़र करना है बेटा कोई राहगीर मिल पवी शायदा दी नगरी है मैं हथ पे दिखड़ा माफ़ी पहले पिया मंगना दिल दुखे ना माफ़ कर छुड़िया माँ की अगली वसीयत सुन के जड़ा मुकानी है नहीं पिया कर सकता मैं कोशिश करें ना तेरे आंसू आ जावेन अम्मा वसीयत फरमाया हाँ रात सफ़र दिन नू जंगल छुप जावे कोई राहगीर मिल पवी बेटा तेरी मिन्नत पी करे नहीं हाँ अगर वतन पूछी मदीना ना दसा हुए मरहबा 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 जिन्ना है कर लिए वतन पूछी मदीना ना दसा हुए अम्मा मैं के आखा फरमाया तू आखे मैं गरीब अल वतन हाँ कोई जात पूछी जेड़ी गल दी माफी मंगी है यार कोई जात पूछी सैयद ना दसा वे अम्मा मैं के आखा वैण करके बजा दिए तू आखे मैं शरीफ अल नसा वा अगला वैण औखा है वैण करके आ दिए बाबा मिल पोई उंदे कड़िया ले घास चुम के आखे तडा वल से जडा धियां मारवे सनी वाह भाई वाह वाह भाई वाह वाह भाई सैयदा तेरी है कबूल फरमावे शरीफ मां आजाद राह दिता अदब दी धरती अदब नाल पढ़न दा दियां दो महीने ते कुछ दिनों के बाद हिल्ला बस्ती च पहुँचा मगरबैन की नमाज मुसलमान दे रले अदा की मगरबैन की नमाज तो फारिग होके जेडे वतन से बह के सुनते पे तुहाडी है सुनना चाहना मगरबैन की नमाज तो फारिग होके घर वाले टुर गए लफ्ज मैं आ गई घर वाले टुर गए मुसाफिर एक एक का मुँह वेदा रिया चलो जिन्ना है नहीं की थी वतन ते जो बैठे हो वतन आले टुर गए गरीब अल वतन चेहरे वे धरी हा तारीख ने एक मोमन लिखा है बाबा जी अबू बशीर मस्जिद कोने च बह के ना अमामा खुल के गल च इंज दुआ दे हथ बुलंद कीते कायनात दा मालिक अल्लाह तैन हुसैन दे सज्जाद दियां कैदां दा वास्ते मेरे सतवें इमाम दियां कैदां छुड़ा यार तुसा चुप कर गए हो पुत्र दे मुंह चो निकलिया आमीन बल्ला वे जिस बंदे समझ के आए कीती है आमीन आमीन दी आवाज अबू बशीर दे कन्ना ते आई डर गई है मत कोई हुकूमत दा मुखबर ना होवे कासिम दे सामने चेहरे ते दीद पई है शहजादा मैं कुर्बान हो जावां जमाने नू अदब सिखावण आला खानदा अबू बशीर के शहजादा हौले हौले पेदा जी चाचा शहजादा तेरे चेहरे ते झूठ नहीं जुड़दा सच दसा हुकूमत दा मुखबर तो नहीं बिलोट आले एडा औखा जवाब दिता सारा दिन रो अकदा नहीं हो सकदा हौले हौले पेदा चाचा नाराज न थी वे जंदे वास्ते दुआवां वदा मंगदा है मैं उसे नु लभदा वदा वाह भाई वाह आए वे तो सारे शामिल हो यार मैं उसे नु लभदा वदा अबू बशीर अदा कितना साल आई अदा दो महीने हो गए
अजादारो पक्का पता नहीं जो सैयद है, लेकिन शक पै गया है कोई रुले आया सैयद नाल आया घर ले आया। मैं करीब आ गया, सोना खाना सोना बिस्तर, खाना सामने आया तो रुना, सोने बिस्तर ते सुत्ता तो रुना। हुण कहंदी है नहीं निकली हुंदा अपना नसीब आई, जिसनू याद होवे जिंदियां अखां च मंजर होवे बाबे दियां कैदां दा हुस्न नींदर आंदी है। सारी रात कसम रोंदा रिया, त्रै दिन मेहमान रिया, त्रै दिन, चौथा दिन चढ़िया सुबह दा वेला अबू बशीर दे सामने आया। चाचा चाचा तेरी बड़ी मेहरबानी, चाचा तैं मेरी बड़ी खिदमत की थी है। चाचा हुण इजाजत मैं वैना। अबू बशीर हैरान हो कहदा किथे, लफ्ज आखां दे है कर लवें किथे, अदब दे सर झुका कहदा जिथे किस्मत लै गई। आयो मैं डाला जिन किस्मत लह गई। अबू बशीर आन अल्लाह कह दे किस्मत वैन क्यों की तई, रो रो के पिया दे जेनो मिलन पिया वे ना है, और राती मन कर गया मैं तो ना होवे। आ दे ना अल्लाह के अबू बशीर वैन कर कह दे तन एक दफा खस, मैंने पांच बार या खस ना बड़ते वे शहजादा मेरे घर रहे, शहजादा कोई खिदमत च कमी फिर मैं नहीं, शहजादा मैं तेरी खिदमत करे सा। अरे नहीं चाचा मेरी मजबूरी बन गई, जड़े सैयद बैठे हो मेरी मजबूरी बन गई है। अबू बशीर आता केड़ी मजबूरी, हौले हौले पे चाचा मुहम्मद नबी दी शरीयत दा हुक्म है, मेहमान होंदा त्रै दिन तक मेहमान, जदा चौथे दिन उस घर चू खांदा है ना वत उस घर दा सदका खांदा है। तू चुप कर गए बे पासे मुँह करके आता चाचा नाराज ना होवे गरीब तो सदका हराम। हूँ पक लग गया हे कोई रुलिया हो सैयद, अद शहजादा तू सदका न खा, तू रह मेरे घर, तू मजदूरी करके ले आया कर, जेड़े मजदूरी का लफ्ज जान दे हो, तू मजदूरी करके ले आया कर। हौले हौले पे चाचा मैं मजदूरी की थी कदा नहीं। अब बशीर दे अच्छा सौखे कम तो ड्यूटी लवे ना, साडे इलाके च सबील जिता लोगों ने पानी पिलाया वेंदे आंदे वेंदे लोगों ने पानी पिलावे, जिड़ी उजरत मिल सी आ वो मेरे घर देवे, तेरा खाना ही मेरे जिम्मे, तेरा बिस्तर ही मेरे जिम्मे, मुकामा करीब आवा लग गई सबील ते ड्यूटी आंदे वेंदे लोगों ने पानी पिलाव्या ते हिको वैन कर रहा, वैन सुन के हंज ना आवी है जरूर कर लवें, हिको वैन करेंदा केड़ा वैन, अदा तू रज रज पी साढ़े वहदे की मन ते तुस्से मारे गए। अजदारो इस अरसे जड़े बहना दे बिरा बैठे मैं तुहाडे वंडे दे लफ्ज पिया दा, इस अरसे च सोहनी लै पई ते बहना ना डिठी किवें वेखणा है जो दूर। अबू बशीर घर वाली दे सामने आया, उंदी लै पई है डाड़ी, साडी बेटी आसमां जवान ने, उंदा है कोई ना जड़ा सानू आखे, आप एडा वड्डा शरीफ है जो सानू आखसी नहीं, अगर तेरी मर्जी होवे तो मैं दीद आकद कसम नाल कर छोड़ा, जेडे लफ्ज वास्ते मेहनत कर रहा है तो हवाले पिए करे ना, मैं दीद आकद कसम नाल कर छोड़ा जिक्र दी कसम इंज हाथ बदेस अदी तू शरई हाकिम है तेरी मर्जी है, मगर मिन्नत ला एक गल का ख्याल कर, असा है बिरादरी आले, असा है रिश्तेदार आले, लोग के आखसन उसनू बेटी का रिश्ता दिता ने ना जैदे वतन का पता ना जैदी जात का पता, तू चुप कर गए बीवी के मुंह ते हाथ रख गए ते वैन करके अदे गुनागार पई होनी है, जेड़े वेले कंड करके टुरदा है मैंने सतवा इमाम नजर अदि अगर भोल पाते नहीं वत कर छोड़ अकद। शादी की तारीख तय हो गई, शादी दंढी पै बन ना जवान खुश होंगे, अल्लाह जाने मजबूरी केड़ी आई सैयदी हर वेले रोवे आ। जनाब आसमा दियाँ सहेलियाँ खोल आईयां जिंदे नाल तेरी शादी पई होंदी है ना वो हर वेले रोंदियां, रोंदा रहंदा है प्यू दे सामने आई, बाबा बाबा मैं सुनया आसम हर वेले रोंदा है, फरमाया हाँ पता कोई नहीं क्यों रोंदा है। अबू बशीर ना जानदा प्यू दी दाड़ी ते बोसा दे के आदी बाबा मैं जानदी हाँ
है उतनी करे से जितनी मखदूमा चाहती है। मैं तो वसीला बन सकता तेरी आहो बका अदी मैं जानती हूँ अबू वसीला तो तू कि जानती है। जिक्र की कसम वहन करके आदि बाबा जन्ना चंगिया नहीं लगदियाँ जिन्ना च बहनी नाल ना हो ना। मरहबा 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 गरीब दियाँ किथाई तो होशन घर की गल है तारीख बधा चा नौकर दे चा उसनू आ कि इन्नी दबन बहनी गिना। अबू बशीर शहजादे के सामने शहजादा तारीख बधैना नौकर देना महमल देना वतन वालवान बल्लोवी बल्लोवी जिस बंदे है कीती है वतन वालवान किथाई हिन्नी तवन भेणी घिन्ना। तू चुप करके सुना इवें तड़पाए जिमें पक्षी नू गज लगदा है इंजा हाथ जोड़ के पिया चाचा नाराज ना होवे साडे परदादार कदे घर तो बाहर आए साडे परदादार तड़ा बाहर आंदे जड़ा अल्लाह दे दीन ते औखा वक्त होवे। इज्जत वाले अदादारो शादी हो गई सिर पायो तरुन्ना गाना बदुस तरुन्ना। शादी के बाद हर जवान की ख्वाहिश होंगी अल्लाह मैन पुत्र देवे। सैयद उमती जितने तशरीफ फरमाओ कोई मजबूरी यो जी आई सैयद दी हर फर्ज नमाज के बाद एक दुआ मंगदाई रामान अल्लाह मैंने एक धी अता कर। साल के बाद अल्लाह बेटी अता की भाईजान धी न हथा तो चाह बैठे रोंदा बैठे अबू बशीरा दा धी दा ना रख अदा चाचा तुसा रखो तुसा नानके हो। अबू बशीरा दा असा रखूँ आज इंदी डाडी होवे आ असा ना रखूँ आज इंदी पुपियां होवे ना तू ना रख मैलो दिखे भाई एन धी आले पासे वे दे वत जेन मदीने अपने घर सर चवाए भाई मैं वहन पिया करे ना धी तो दे दे वत जेन मदीने अपने घर एक बहन नाल धी दी शक्ल रल गई आदा चाचा मैं धी का ना रखा फातमा ते चुप करके सुने तलियां टेके उठा है अबू बशीर इंज हाथ जोड़ के दे शहजादा ए ना ना रख मता मदीने आले सैयद नाराज होवे ना उसले वहन करके दे तू नाराज ना हो ओ सैयद जाने मैं परदेसी जाना। मरहबा मरहबा सैयदा तेरी है कबूल फरमावे बहुत सोना रो आयो अदादा रो चार साल की हो गई फातिमा दीन सामने बहा के ते हौले हौले आख्या बेटा बाजार न गई कर बेटा असा वड्डे परदादार हैं रोजाना वन सबील ते आंदे वेदे लोगन पानी पिलावे यो रजब पंजी उन्हू प्यो की शहादत है उन्हू पुत्र की शहादत है अजदारो बन लगे ना ते धी बह नप ली बाजू नप लिया ते मिन्नत की बाबा बाबा मैं डराक ले ख्वाब डिठे बाबा तेरी मिन्नत करेनी आज न मन फिर मैं दिन अगे नालू जल्दी वल आसा। अच्छा बाबा जे तू जल्दी वल से ना बाबा मैं अगे बहरानी हाँ अज मैं दर्द खड़ी रहा पर मैं अच्छा बेटा आ गया सबील ते एक लाइन दिता पानी अद तू रज रज पी साडे अकबर दी अपनी किस्मत इसन शक पी है कोई सैयद अद कौन है सैयद अद गरीब उल वतन शरीफ उल नसब अद हुसैन दे अकबर दे वास्ते सच दसा कौन है हूँ मूँह फिर गए मदीने वाले पासे तो हौले हौले अद अम्मा नाराज ना हो पुत्र की मजबूरी बन गई है अद यार जियो जो सलूक कर हाँ मैं रुलिया हो सैयद कमीने ने पता लगा ना जो सैयद है बाजार आया जैर खरीदा अंगूर च मैं लाके ना सामने ले आया शहजादा लफ्ज आखन जे है करें शहजादा मेरी मन्नत आई मैंने कोई सैयद मिलया ना मैं उसनू अजर रिसालत दे सा। यार इवें डिवीं अजर रिसालत इो मंगे आई जरा तुम सुनी बैठे हो अल्लाह के रसूल मुहब्बत मंगी आई मुबद्दत मंगी अजर रिसालत। गरीब ने ठंडा सा भरिया हया कर अजा मेरी धी छोटी है अजा उसनू रोवन का वल नहीं आता अदा मेरी ख्वाहिश है दो दाने तारीख दी दो दाने शहजादे चैन अल्लाह की रजा का पाबंद मुँह च पैन जिथों गुजरते गए न भा बलदी गई है जिगर के टुकड़े कपीज के बाहर आवन लग पैन उठता बहंदा दीवारों के आसरे लेंदा होया अपने दरवाजे से आ गया हुसैन दा जाकिर हाँ ये हथ बड़ी खड़ा तो मेहमान ना इतनी है करें
नाल अल्लाह मोमिन तेरी है दा गवाह बन जावे। कोशिश करें, है जरूर करें, मत कहें दे पास नाल सजाद रात बैठो रोंद होवे। अपने दरवाजे ते आया सी, दकल बाब की तस अल फातिमा दर लहा बाब मिलन आई बिलोठा ले के जद दर ले दिया प्यो दे कदमा तो दे दिया अज पहली वारे प्यो दे चेहरे ते दीद भई अजड़े निकिया दिया ले बैठे हो दी पईवे दी आई या पंजवे उल्टे खान दी कासिम नु आ गई आबांदा बांदा गरीब मिट्टी ते बह गई है दी प्यो दे गल छपाई छपाइया रो रो के पया दे बाबा इंज लगदा है तैनो कोई मरे दर मरहबा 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 है कबूल होने जितने अदादार वैन करके रोंदे पया उस ये दादा बेटा मैन जाहर मिल गई है जल्दी कर मैन बिस्तर बनाओ दे चार साल दा सन है सैयदा दी दा हुण तुहाडी मिन्नत पिया करे ना शामी मजलिस मुकवे सी अपने घर च वल वैसो कहंदे तां घर चार साल दी दी हो सी मिन्नत पिया करे ना उहदा हाथ नप के बिस्तर दे नेड़े ले आवे उसनू आखे बेटा मैन बिस्तर बना दे अगर तेरी चार साल दी बनावे वद बेशक न रोवे नहीं तां मातम तेरे मजा भी जाए ओए सिरा के आले अगो बने दी आई पिछो लिपटे जन लगवेंदा आदि आई बाबा मन बिसर बनावण दा नहीं मरहबा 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 ही में हक बन दे जितने अदादार वेण करके रोंदे पयो फरमाया बेटा मैं आप बने ना गरीब बिस्तर बनाया सम गया बेटा मां किन गई आदि बाबा नानका दे घर सैयदा दा जल्दी कर मां बुला बाबा बचदा नहीं आजादारो एक कदम अगा चेंदी आई नौ नौ वारी पिछो वेदी आई आदि बाबा मैं अगा टुरदियां तेरिया अखीवें दियां नोटी दियां आदि बाबा मैं अगा टुरदियां तेरिया मुट्ठी वेंदियां गुटी दियां आदि बाबा वादा कर मेरे आंदियां ताई दुनिया ना छोड़े से गरीब दे बाबे दा वादा होया दुनिया ना छोड़े सा रोंदी आई मां देखो रही है आज इतने छोटियों लादल बैठे हालत केड़ी आई माओ दे काले कपड़े पलंग ते नहीं मिट्टियां ते बैठी आई वेड़ करके पया दी अम्मा मेरा बाबा लागे दे मेहमान इवें इशारा करके आ दिए वालवान साडा वड्डा नुकसान हो गया है जड़े छोटियां लादा लियो इवें आईए जिवें झीक दो पानी आंदा है पीऊ ते जण पईए बाबा साड़ी लगती कुछ नहीं आदि बाबा कितना मेरिया फूफिया रांदियां मैंने ना दसा आदि बाबा मेरी दा मरहबा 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 शर्म न करे अज इतने अदादार वैण करके रोंदे पयो कासिम दे बेटा केड़ी गल आखी मां आदि बाबा ओ पया दी साडा वड्डा नुकसान हो गया हुण दुआ मंगी कर शाला कोई पियो इतना गरीब न होवे अपने हथां दे नाल धी दे सर दे वाल खोलें मिट्टी चा के सारे च रवाइए आवाज आंदा हुण लगी वन तन आखना ना पोसी ओए सिला के आले जड़े वेले यतीम आली शक्ल बना के सामने आईए उसले मां ओदा वेण आया है अकल मां और क्या दिए दसा यतीम खै पढ़ाई आदि अम्मा तेरिया मिन्ता ला कर आज मदीना होवे आवाज आंदा आज उंदिया भेणी होवे क्या बात है भाई क्या बात है भाई तुहाडे मैं बिस्मिल्लाह करा आजादारो जितने बंदे वेण करके रोंदे पए हो आदि अम्मा आ ना तेरी मर्जी मेरे बाबे नु जाहर मिल गई आजादारो जाहिर दा नाम आया है उबाली दौड़िए शोर दी पवंदी आले पास हुआ गई सैयदा दे मैं तेरा चंगा शोर है आई क्यों ना है अदब ला सर झुका के भैया दी नाराज ना होए सारी मजबूरी बन गई हौसले कासमा दा मेरे तो वड़ी केड़ी मजबूरी आई है उच्चा वेण कर के आ दिए जान लो से साडा सतवां इमाम मूसा काजमा आदियों लाहर मिल गई आई मैं उन्दे सफे मातम ते बैठी है उसले गरीब नु लाहर भूल गई है आपाई वधा क्या दा आयो मैं गरीब दा बाबा आदे खला टोर पिए ओ धियां दे सने
ਤੇ ਵਹਿਣ ਕਰਕੇ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਹੋ। ਆ ਜਿਵੇਂ ਜੋ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਧੀ ਖੜੀ ਆਈ ਉਸਲੇ ਪਿਓ ਤੇ ਝੜੀ ਏ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀਏ ਛੇ ਵਕਤ ਅਖੀਰ ਦਾ ਓ ਆਈ ਬਾਬਾ ਆਇਆ ਮਿੰਨਾ ਤੁਜੜੀ ਹੱਥ ਲਾਈ ਵਾਂ ਮੈਂ ਖੈਨ ਵਜੜ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬਈ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਅਜੀ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਤੇ ਅਤਾ ਹੋਏ ਜਿਤਨੇ ਬੰਦੇ ਵਹਿਣ ਕਰਕੇ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਹੋ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਧੀ ਪਈ ਵੇਦੀ ਆਈ ਅੱਖਾਂ ਨੋਟੀ ਜਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ ਮੁੱਠੀ ਗੁੰਡੀ ਜਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ ਟੁਰ ਗਿਆ ਰਜ਼ਾ ਦਾ ਵੀਰ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਅਬੂ ਬਸ਼ੀਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਆਇਆ ਕਫਨ ਖਰੀਦਾ ਕਾਫੂਰ ਖਰੀਦਾ ਜਡਾਂ ਬੱਲੇ ਤਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਹੀ ਤੱਕਲ ਬਾਪ ਕਿਆ ਦੇ ਬੇਟਾ ਤਰ ਲਾ ਮਤਲਬ ਬਾਬਾ ਅੰਦਰੋਂ ਦੀ ਦਾ ਵੇੜਾ ਆ ਬਾਬਾ ਅੰਦਰ ਲਾਇਆ ਵੇ ਮੈਂ ਵੱਡੀ ਪਰਦਾਦਾਰ ਅਬੂ ਬਸ਼ੀਰ ਦੇ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਿਉਵਾਂ ਤੋਂ ਪਰਦੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਉੱਚਾ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਆ ਦੀਏ ਬਾਬਾ ਉਹ ਆ ਗਈ ਏ ਜੈ ਬੁਰਕਾ ਬਣਾਏ ਅਬੂ ਬਸ਼ੀਰ ਦੇ ਕੌਣ ਆ ਗਈ ਏ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਪਿਆ ਦੀਏ ਜਿਹੜੀ ਤੁਰਦੀ ਰੱਖਦੀ ਏ ਹੱਥ ਪਾਸ ਦੇ ਮਾਲੂਮ ਹੁੰਦਾ ਏ ਲਹਿਰਾਏ ਭਈ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਕਹਿ ਦੇ